ये मित्रों हम इसकी चार्जिंग पर डालते हैं। छोटा मिनी स्पीकर है। ये आपको दिखाते हैं कैसे डलता है इसका चार्जिंग पे। तो हम टाइम ना करते हुए इसे जल्दी से खोल लेंगे। दोस्तों हमने यहाँ से 2 पैच निकाल लिए हैं। तो इसकी ये लेयर दिख रही है, इसके नीचे भी कुछ नट रहते हैं। तो इसे हम आसानी से ग्लू लगा है ना चिपकने वाला, इसलिए चिपका रहता है। ये देख रहे हैं आपको दोनों पैच ये भी निकालेंगे हम। ये देखिए इस तरह से निकाल देंगे हम इसको आराम से। अब जो इसकी कनेक्शन है इन्हें हम इस तरीके से निकालेंगे ताकि हमें याद बना रहे, क्योंकि कनेक्शन हम निकाल देते हैं फिर इन्हें लगा नहीं पाते हैं। इसलिए अगर उल्टा सीधा लगा देते हैं तो ये प्लेट शॉर्ट हो जाती है। इसलिए हम इसे निकालेंगे और इस पर नंबर लिख देंगे। जैसे हम इस पर 1 लिख देंगे 1, और इस पर भी 1 लिख देंगे। 2 नंबर निकालेंगे तो इस पर 2 लिख देंगे 2, इस पर भी 2, 3 वाले पर भी 3 ही लिख देंगे। याद के लिए दोस्तों इसको हम इसकी मदरबोर्ड को बाहर निकालेंगे। हमने इसका मदरबोर्ड निकाल लिया है। तो ये चार्जिंग पिन कहीं पर रिपेयर हुआ है शायद, इसीलिए ये उखड़ा हुआ है। यहाँ से देखिए इस पर जम्पर लगाया गया है। तो हम देखते हैं इसे ठीक तरीके से रिपेयर करेंगे इसे, ताकि ऐसी परेशानी ना आए। ठीक है दोस्तों, टाइम ना करते हुए हम इसे फास्ट से तो हमने निकाल लिया प्रिंट। अच्छी से साफ हो गया है। हम न्यू पिन डालेंगे तो अच्छे से सोल्ड कर लेंगे। हम न्यू पिन है ये डालेंगे। देख तो हम अच्छा से पेस्ट इस पर लगाएंगे। पहले इसके चारों कोने अच्छे से सोल्ड कर लेंगे पेस्ट से, ताकि समस्या ना बढ़े। सोल्ड कर लिया, हम इसे फंसाएंगे इसमें। जो इसके एक प्रिंट दिख रहे हैं ना, जो खांची अंदर वाली, इसमें बैठाना है इस पेन को। तो देखिए हम इसे कैसे बैठाते हैं, क्योंकि इसमें को मशीन से नहीं डाल सकते, क्योंकि ये जो
इसकी बल्ब दिख रही हैं खराब होने के चांस रहते हैं, इसीलिए इसे हमें कैया की ही मदद से डालना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, अब इसे अच्छे से सोल्ड कर लेंगे। चारों कोनों से हम अच्छे से सोल्ड करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने एक लगा दिया है। अब इसके जो प्रिंट उखड़े हुए थे तो हम यहाँ से जो ए डायोड दिख रहा है आपको, यहाँ से हम एक जम्फर लेंगे, प्लस पे लगा देंगे। माइनस का हम स्पिरिट से कहीं से भी दे सकते हैं इसे। देखिए हम इसका जम्फर लगाते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने दोनों जम्पर लगा दिए हैं। आप देख सकते हैं ये जम्पर मैंने प्लस वाला लगा दिया है इस डायोड पर। जो माइनस वाला दिख रहा है आपको, ये ग्राउंड है। ये तो कहीं भी लगा सकते हैं आप, इस पे लगा सकते हैं आप, यहाँ इस पर भी लगा सकते हैं, ग्राउंड है। तो हमारा ये लग गया, देखते हैं कैसे काम करता है। देखिए हमारा ठीक तरीके से काम कर रहा है। हम इसे जल्दी से कस देते हैं, फिर देखते हैं। फिर देखिए हमें इसे बैठाना है, इस प्लेट को बैठाने के बाद हम कंप्लीट कर लिया था। अब जैसे कि हमने इसको जो नंबर लिखे थे उसी के हिसाब से लगाना है। तो हमारा स्टेप बाय स्टेप है, जो स्टेप बाय स्टेप लगा दें। तो दोस्तों ये हमारा वन है, तो हम इसे वन में कनेक्ट कर देंगे। हमारा 2 वाला है ये, एक 3 वाला है, तो हम 3 में से कर देंगे। देखिए दोस्तों, हमारे 3 कनेक्टर लग चुके हैं। हम आपको दिखाते हैं इसे यहाँ कैसे फिट करते हैं। तो हम इसे ऐसे लेंगे और ऐसे ऐसे बैठा लेंगे। बैठाने के बाद में हम इसे देखेंगे यहाँ हमारा क्लियर बैठा है या नहीं, तो हम इसमें डाल के देखेंगे। लगा दिया हमने, और ये यहाँ से भी लगा देंगे।
देखिए दोस्तों, हमारे नट लग गए हैं। हम आपको दिखाते हैं इसे बजाकर कैसे बजता है ये। Welcome to World of You and I. Bluetooth mode. देखिए दोस्तों, तो हमारा चार्जिंग पिन भी डल गया और हमारा काम भी कर रहा है। इसलिए हमारे चैनल पर बने रहिए और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।